सो हेलो गाइस, आज हम आपको बताने वाले हैं आपके लैपटॉप में जो साउंड प्रॉब्लम जो होती है उसको कैसे ठीक कर सकते हो। ठीक है, आवाज़ अटक अटक के आती है, एनी कोई प्रॉब्लम होती है, आप स्टार्ट बटन पर जो ऑप्शन आता है सर्चिंग का उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर सर्च मारेंगे ट्रूबलेस स्टूड सेटिंग। यहाँ पर जैसा कि ये ठीक है आपको दिख रही होगी, इसमें मैंने क्लिक किया, अभी आपके सामने ऐसी सेटिंग ओपन होगी। ठीक है, यहाँ पर जाएंगे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जाकर आप इसको रन ऑटोमेटिकल डोंट नोटिफाई मी कर दें, आपका जो है वो सही चलने लगेगा। ठीक है, जैसा कि मैंने अभी कर दिया और ये आपका साउंड प्रॉब्लम बिल्कुल बेहतरीन चलेगा। तो आपको वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल को लाइक कमेंट और शेयर कर दें दोस्तों। थोड़ी आवाज़